नमस्कार मित्रों, आज मैं हिचकी के बारे में बताने जा रहा हूँ। अक्सर देखने को मिलता है कि लोगों को हिचकी शुरू हो जाती है। तो क्या कारण है हिचकी आने का और उसकी क्या चिकित्सा हो सकती है, इसके बारे में हम इस वीडियो में जानेंगे। सबसे पहले हिचकी के बारे में जान लें। हिचकी हमारे शरीर की एक प्रक्रिया है। वैज्ञानिकों के अनुसार हिचकी का संबंध सीधे हमारे सांस से है। हमारे डाइजेशन या रिस्पायरेटरी सिस्टम में गड़बड़ी या ज़्यादा हलचल होने के कारण हिचकी आना शुरू होता है और हिचकी बहुत ही खतरनाक भी हो जाता है। कभी कभी हिचकी के कारण मौत भी हो जाती है। तो आप देख रहे हैं कि डायरेक्ट डाइजेशन और रिस्पायरेटरी सिस्टम में हलचल होने के कारण हिचकी आना प्रारंभ होता है। निश्चित रूप से पेट और फेफड़ों के बीच डायफ्राम जो होता है, ये डायफ्राम पसलियों की मसल्स में कंट्रैक्शन, सिकुड़न होने के कारण हिचकी आती है और इस का नुकसान मौत तक ले जाती है। बहुत ही खतरनाक हो सकता है, लेकिन एक्यूप्रेशर विधा के द्वारा इस हिचकी का निदान बड़े ही आसानी से हम लोग कर पाते हैं। कभी कभी बहुत लोगों को लंबे दिनों से हिचकी आती है, वैसे केसेज में भी फ़ायदा होगा। और अचानक से भी हिचकी आ जाती है इन गड़बड़ियों के कारण, रेस्पिरेशन एंड डाइजेशन के गड़बड़ी के कारण, तो उसमें भी ये फ़ायदा करता है। तो मैं बता दूं सबसे पहले कि ये बीच की उंगली है, इस अंगूठा के तरफ यहाँ देखिए ये निशान लगा हुआ है, ये ST43 है। ये ST43 पर हम लोग इस प्रोब से 1 मिनट तक दबाव दे सकते हैं। और ये ST43 जो है ये दोनों हथेलियों में होता है, दोनों हथेलियों पर हम लोग दबाव दे सकते हैं। ये अंगूठे की तरफ इस हथेली में भी ST43, बीच की उंगली में यहाँ साइड में। तो इस पर हम लोग 1 मिनट तक इस प्रोब से हम लोग दबाव दे सकते हैं, या इस लेज़र पेन से भी हम लोग 2 मिनट तक यहाँ हम लोग लेज़र पेन से टेंस दे सकते हैं। या ये स्टार मैग्नेट, और इसमें इस प्रकार टेप लगा करके, इसे चक्र मैग्नेट भी कहा जाता है, इसमें 5 स्टार मैग्नेट लगे हुए हैं और इस पर इस प्रकार हम लोग टेपिंग कर देंगे और इसको 2 से 3 घंटे तक इसको हम लोग छोड़ देंगे। तो लगातार आने वाली हिचकी या बहुत पुराना किसी को हमेशा हिचकी आता हो, ये समस्या से बिल्कुल निजात मिल जाएगा और गंभीरता आने में गंभीर रूप से कोई हिचकी अपना असर नहीं दिखा पाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो अगर पसंद आई हो तो निश्चित रूप से इसे शेयर करें, कमेंट करें, लाइक करें। धन्यवाद।